हेलो हाय नमस्कार जय जगन्नाथ मु आपको वेलकम करछि छवि ओडिया ब्लॉग यूट्यूब चैनल को मु तो भलर अच्छी आशा करछि आपण माने भी भलर थिबे। पूर्व वीडियोटी निश्चय आपण भल लागिथिबो। एबे सकाळ 7:30 बाजी गलानी मोर डेली रूटीन भली ऑलरेडी मोर सब काम मॉर्निंग रा सरी जाईछि। एबे चलंतु न्यू फ्रेश ब्लॉग को स्टार्ट करिवा। ऑलरेडी तो मोर फाइनल लुक कंप्लीट हो गला। एबे तो आइटम होची ये होची ओलकोबी तरकारी सादा होईची बों को पसंद आ बो भी भेज खाइबे सेति पे एटा ला बंधाकोबी भजिया आ जेमति कि मु कहतले मु रोटी खाइम बोली एटा मु रोटी सेमति बनै देइची मो पे। आ मेन आइटम रोची एटा चिकन बेसर जोटा कि प्राय लोक को शुणिले अजब लगुव किंतु सतर थरे घरे बन देखो ना बहुत टेस्ट आ कलर कम देखा कहीं लाइट ठीक से पड़ूनी बोली। चलतु भोक होलानी खाइ
आम तो खाइबा बसीगलु जमीक मु देखी कही रुटी मोर तो रुटी बाबूंगर भात आ साइड बो बस भोक तो लगे प्रबल चलते गोटे बैठ आगे खाई नवा कथा कहवा बो भी साइड में बस समस्त बहुत बो पीढ़ार कहीं बस बो पीढ़ा बस भल लगे कहीं बाबू तो आसबेनि बाबूर भोजी अच्छी बों बन देती मत रात किसी खाया इच्छा ना हम जब प्रोटीन सेक पीबी ना ना आज ब्लॉग टू ये एंड करुँची जब ब्लॉग टी आपको भल लगी निश्चय शेयर करेंगे आपण सांग बंधु बांधव मानक लाइक करेंगे कमेंट करेंगे आ जो मैंने नुआ मो ब्लॉग को आसने प्लीज सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलें रही नमस्कार जय जगन्नाथ गुड नाइट।